मदद करने वाले इन रज़ाकारों का ताल्लुक भूटान की ऑरेंज वर्कफ़ोर्स से है तकरीबन तीस हज़ार रजाकारों पर मबनी ये फ़ोर्स हमालिया के इस मुल्क में वबा पर काबू पाने में कामयाबी की एक नई तारीख रकम कर रही है जब कोरोना वायरस फैलना शुरू हुआ तो यहाँ के हुकाम ने लोगों को माली मुराद की पेशकश की ताकि सेहत आमा के महदूद अमले की मदद के लिए रजाकारों को भर्ती किया जा सके यहाँ बहुत सारे लोग रजाकारों के तौर पर काम करना चाहते थे और ये एक हैरत अंगेज तजुर्बा था की यहाँ आपको मराहत मिल रही है लेकिन मराहत लेने की बजाय लोग रजाकारों के तौर पर रजिस्टर हो रहे थे वो अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ करना चाहते थे तकरीबन पिछहत्तर लाख अफराद पर इस मुल्क की नबे फीसद बालग आबादी बैन अवी एहतियात की वजह से और मुल्क के रहनुमाओं और कम्यूनिटी की कोशिशों के बायस मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट हो चुकी है एस्ट्राजेनिका वैक्सीन की पहली 5 लाख खुराकें भारत से यहाँ आई थी जब नई दिल्ली ने अपनी बरामदात रोक दी तो भूटान ने डोनर्स से रबता किया और फिर जुलाई में कोवैक्स के तहत मॉडर्ना वैक्सीन यहाँ भेजी गई दो मुख्तफ वैक्सीनों का लगाना एक ऐसे मुल्क में कोई मसला नहीं था जहाँ के आईनी बादशाह जगमे खेसर नामगिल आवाम को मुकम्मल एतमाद है और ना ही यहाँ वैक्सीन लेने में किसी को कोई हिचकचाहटन फ्रंट लाइन पर काम करने वाली रजाकार की हैसियत से मैं वैक्सीन लगाना अपनी जिम्मेदारी समझती हूँ और ये भी कि हमारे बादशाह सलामत ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है हमें लगता है कि एक शहरी की हैसियत से ये हमारी ज़िम्मेदारी है। है, लोग लोग वैक्सीन वैक्सीन की को समझते हैं। समझते हैं। हैं कि बीमारियों से करती है। और वो नस्लों से ये देख रहे हैं दूसरी खुराकें दूर दराज पहाड़ी इलाकों तक में भी सिर्फ एक हफ्ते में दे दी गई आलमी इदारे यूनिसेफ ने इसे किसी वबा के दौरान सबसे तेज़ रफ्तार वैक्सीनेशन मुहिम करार दिया है अगर भूटान इतने कम हेल्थ वर्कर के साथ मानसून के दौरान पूरी अहल आबादी को वैक्सीन लगाने में कामयाब होने के बाद अब बच्चों की जाने रुख कर रहा है तो भूटान कोविड की वबा से शदीद मुतासर इस खत में उम्मीद की किरण बन सकता है भूटान के बादशाह ने आवाम को इस मुहिम में शामिल करने पर जोर देने के लिए दूर दराज बस्तियों का सफर किया खासतौर पर जब तेजी से फैलने वाले डेल्टा वेरिएंट ने भूटान की सरहद के साथ वाकई भारत में तबाही मचाना शुरू की जहां से लोग आते जाते रहते हैं मेरे ख्याल में भूटान से जो सबक सीखा जा सकता है वो एक हमदर्द क्यादत का है जो बिल्कुल ऊपर से शुरू होती है इससे मुराद है गहरी हमदर्दी रखना हकीकी मानों में दूसरों की सूरत हाल को समझना उनके साथ चलना और फिर इस इंतहाई हौलनाक वबा के दौरान लोगों की मदद के लिए कोशिशें करना भूटान की कामयाबी को किसी बहरान के दौरान एक कौम के मुतह होकर एक इकाई बन जाने से मंसूब किया जा रहा है